हाँ जी, बट चाइना, आई मीन आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट प्लानिंग. प्लानिंग जो होती है, एनीबॉडी जड़ी लॉन्ग टर्म प्लानिंग करता है. एक पार्टी जिदे कोल एक ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर नहीं है हले, ਉਹਦੀ ਗਰੋਥ ਬਾਰੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਡਿਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਲੱਗਦੀ ਹੈ? ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ 'ਚ ਵਜਨ ਹੈਗਾ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਇੱਕ ਕੰਟੈਕਸਟ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਹੀ ਆ. ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ. ਯੂ ਨੋ, ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਪਲਾਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਮਨਜੀਤ, ਤਿੰਨਾਂ ਸਿਨੈਰੀਓਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਹਾਂਜੀ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਵਿਨ, ਅਕਾਲੀ ਭਾਜਪਾ ਦੀ ਵਾਪਸੀ ਸੱਤਾ 'ਚ ਰਹਿਣਾ, ਔਰ ਤੀਜੀ ਹੰਗ ਅਸੈਂਬਲੀ, ਤਿੰਨਾਂ ਸਿਨੈਰੀਓ 'ਚੋਂ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਦੇਖੋ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਚਾਂਸਿਸ ਹੈ ਕਿ ਹੰਗ ਵੀ ਹੋਏ. मैं हमीर दे नाल सहमत नहीं हाँ. वो कई कारण है जिहड़े मेरे ख्याल कारणों पर फोकस करना ज़्यादा जरूरी हो, बाकी कल सवेरे सानू पता लग जाना. एक तो है कि जी कामरेड वोट सी CPI की, जी पहला कांग्रेस में पैंती सी, ऐतकी नहीं पई, वो बिचों बाहर आ गई. पिछली बारी भी डेरे की वोट कांग्रेस में पई सी, ऐतकी भी आप मान के चल लो. हालांकि यह भी हैगा शक कि किन्नी पई किन्नी नहीं पई, ये भी एक गल हैगी. दूसरा, एक BSP ने बड़े बड़े पद्धर से ऐतकी जिहड़ियां सारियां आ, उन्होंने भी कुछ वोट जिहड़ा कांग्रेस का एक इत्थे बेस मन्निया जांदा, उहदे चों वोट बाहर कढ़ी है. ऐतकी उन्होंने होर भी ऐतकी अगे नालों ज़्यादा सीटा ते ओह लड़े हैगे. पिछली बारी उन्होंने करीब 16 सीटा ते असर पाया सी. हाँ जी, और कांग्रेस नुकसान कीता सी, नुकसान कीता सी. इस करके हालांकि जिहड़े एक पासे सरकमस्टेंशली इह लगदा भी सीगा कि कांग्रेस का एंटी इनकंबेंसी, तुम भी ताे भी सर्वे चो हो, कले कले कॉन्स्टिट्यूएंसी गए हैं कि लोगों से आवाज़ हैगी, लोग चाहते हैं कि बदलाव. उसका कारण यही सी कि थोड़ा जा ये समझ लो कि अकालियों का या यंगर लीडरशिप जी अकालिया के उन्हों की कुछ दादागिरी वागू जो उन्होंने इमेज बनया, भावें वह की नहीं की, पर वह इमेज बनया, वो एक बड़ी लोगों से रिजेंटमेंट से. पर एक काउंटर जरा जो फील्ड से गए आशुतोष भी तुम्हें दसूगा कि दो स्कीम ने, दो स्टैप्स ने अकालिया के, ने उन्होंने बड़ा माइलेज दिता. एक तो आटा दाल स्कीम, लोग ये डरे बैठे आ भी जे कि कांग्रेस आ गई कि बंदी ना हो जाए गुस्से करके. कांग्रेस ने भी तो किया है ना कि असं भी एक रुपए हो रहा जी उन्होंने जितना ट्राइबल सोच होंगी है भी जे इन्हें किया दूजे ने तो उल्टी करना, जे इन्हें थर्मल प्लांट लाना दूजे ने आके बंद करना. दूसरी ग्राउंड लेवल एक होर चंगी गल हुई है डिवेलपमेंट के पार्ट के उत्ते, ब्रिज नालों पुलों नालों जिहड़ी बार बार कहिंदे उहदे नालों ज्यादा जिहड़ी लोकां दी हुई ना डिवेलपमेंट, जिहड़ियां रिक्रूटमेंट पिछे हुईआं ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਰਿਟ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਹਾਇਰ ਕਰਕੇ ਉਹ ਲੋਕ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਆ ਵੀ ਐਤਕੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਰਿਕਰੂਟਮੈਂਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰੈਗੂਲਰ ਰਿਕਰੂਟਮੈਂਟ ਹੋਈ ਉਹ ਬੜੀ ਠੀਕ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਆਉਣਾ ਆ, ਬਣਦਾ ਆ ਜਾਂ ਆਊਗੀ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉੱਧਰ ਵੀ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਆ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ. ਇੱਕ ਹੰਗ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵੱਲ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਹਰਚਰਨ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਹੰਗ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆਊ? ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜੀ ਹੰਗ ਅਸੈਂਬਲੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੀ, ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੋਏਗੀ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਜੋਰਿਟੀ 3 ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ 4 ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ. ਇੱਕ ਗੱਲ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੂੰ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ? ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਚੱਲੀ ਸੀ ਭੈਣ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲਾਸਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ 31 ਸੀਟਾਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ 3000 ਤੋਂ ਘੱਟ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਸੀਗਾ ਜੀ, 31 ਸੀਟਾਂ. ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸਰਵੇ 'ਚ ਆਏ ਨੇ ਕਿ ਜੇ 22-24 ਸੀਟਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ. ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 31 ਤਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਸੀਗੀਆਂ, 3000 ਵੋਟਾਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ. ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਾਂ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਵਿਚਾਰ ਦੱਸਦਾ. ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਵੀ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮ ਹੈ. ਦੇਖੋ, ਜਿਸ ਤੱਕ ਤਾਂ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਸੀ. ਇੱਕ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਰੈਬਲਸ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ, ਉਹ ਬਿਠਾ ਨਾ ਸਕੇ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਢੰਗ ਨਾਲ. ਆਪਾਂ ਉਸ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵਿਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ. ਨੰਬਰ 2, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਿੱਖ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਸਮਝਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ. ਹੈਰੀਟੇਜ ਕੰਪਲੈਕਸ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੀ. ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 5-4 ਗੱਲਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਪਰ 4 ਮਾੜੀਆਂ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਧੱਕਾਸ਼ਾਹੀ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ. ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, TV ਚੈਨਲ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਕੇਬਲਾਂ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕੀਆਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈਗੀ. ਆਫਟਰ ਲੋਕ ਇੱਕ ਬਾਰੂਦ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ. ਤੀਜੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਰਪਸ਼ਨਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ, ਜਿਵੇਂ ਰੇਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਈ, ਇਹ ਰੇਤਾ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ. ਚਲੋ ਮੈਂ ਬੱਸਾਂ ਦੀ ਗੱਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਚਲੋ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ 300 ਦੀ ਟਿਕਟ ਮਿਲ ਗਈ, ਕਿਤੇ ਵਾਹ ਬਠਿੰਡੇ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪਹੁੰਚ ਗਏ. ਰੇਤਾ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਲੋੜ ਸੀਗੀ. ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ. ਜੇ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ 2-4 ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਨਾ ਹੁੰਦੇ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਸੀ ਅਕਾਲੀ ਦੁਬਾਰਾ ਪਾਵਰ 'ਚ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ.
ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਸ ਦੋਵਾਂ ਵਟਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਪਾਸਾ ਭਾਰੀ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਪਾਸਾ ਹਲਕਾ ਜੀ। ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਹੋਰ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਵੇਖੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰ ਲਏ ਦੋ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਫਿਰ ਕਾਇਮ ਰਹੇ ਉੱਥੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜਾ ਪਲੜਾ ਹਾਵੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਤੋਲ ਵੱਲ ਕੇ ਵੇਖੀਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਪਲੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਭਾਰੀ ਹੈਗਾ ਅੱਜ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਦੋ ਦੋ ਸੀਟਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਸੀ ਮਾਝੇ ਚੋਂ ਜੀ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਚੋਂ। ਅੱਜ ਹਾਲਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਪੁਰਾਣਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲਾਈਏ 9 ਸੀਟਾਂ ਚੋਂ, ਆਪ ਅਕਾਲੀ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਦੋਵਾਂ ਢਾਈਆਂ 'ਚ ਹੀ ਅੱਗੇ ਹਾਂ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਅਕਾਲੀ ਆਪ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਅੱਜ, ਭਾਵੇਂ ਓਪਨਲੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਖੀਰਲੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਆਸ ਤਾਂ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਹੈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈ ਲਓ ਜੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਸੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੀਆਂ? ਸੋ ਮਾਝੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲਣਾ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਮਾਲਵੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋਣਾ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਫਾਇਦਾ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਰਾਬਰੀਆਂ ਸੀਟ ਬਾਈ ਸੀਟ ਵੇਖੀਆਂ ਜਾਣ, ਇਹਨਾਂ ਸਰਵੇ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ, ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ 2-3 ਸੀਟਾਂ ਨਾਲ ਕਾਂਗਰਸ ਅੱਗੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਹੰਗ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪਰ 2-3 ਸੀਟਾਂ ਦਾ ਮਾਰਗ ਤੇ ਬਹੁਤ ਥੋੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਉਹ ਤੇ ਫਿਰ ਹੰਗ ਵੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਸੰਤੋਸ਼, ਆਪਕਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ? ਜੋ CSDS ਜੋ ਸਰਵੇ ਕੀਤਾ ਥਾ, ਉਸਮੇ ਹਮ ਸਭ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸਮੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿ ਅਕਾਲੀਜ਼ ਵੀ ਸੱਤਾ ਮੇ ਰਹਿ ਸਕਤੇ ਹੈ। हाँ, पहली बात तो मैं ये अपने तो सुधारना चाहूंगा कि CSDS सर्वे में हमने 45 कॉन्स्टिट्युएंसी ली थी, उसमें हरेक कॉन्स्टिट्युएंसी से हमने 4 पोलिंग स्टेशन लिए थे और हरेक पोलिंग स्टेशन से हमने 40 इंटरव्यूज किए थे जी। तो 7000 इंटरव्यू हमारा टारगेट था और एक्चुअल इंटरव्यू मुझे अभी याद नहीं आ रहा, पर ये करीब 4000 के करीब इंटरव्यू। सैंपल साइज, हाँ सैंपल साइज मतलब 12 मैंने गलत बताया था, पहली बात जी। दूसरी बात की जो इस बार इलेक्शन में क्या होना है, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मुद्दे क्या थे, आप जो फेवर में जाते हैं अकालियों के और क्या अगेंस्ट जाते हैं। जो अध्ययन जाता है अकालियों के फेवर में, जो मैं सर्वे के बेसिस पे फील्ड व्यू बता रहा हूं, एक तो कि जो वोट मिले हैं वो बादल सीनियर के नाम पर मिले हैं, मनप्रीत ये सुखबीर बादल की इमेज प्रॉब्लम है और बनी हुई है। पहली बात तो ये कि जो वोट पड़े हैं तो एक लीडरशिप का अगर मामला रहा तो बादल सीनियर अभी भी मोस्ट पॉपुलर च्वाइस है वोटर्स के, नंबर वन। नंबर टू, जो अकालियों के फेवर में थे, जो मंजीत जी ने भी कहा, अकालियों के बारे में लोग सोचते हैं कि ये डिलीवर करेंगे, जो डायरेक्ट ट्रांसफर ऑफ पब्लिक रिसोर्सेज है, चाहे वो आटा दाल है, ब्लू कार्ड स्कीम है, साइकिल स्कीम है, माओ भागो, अब कांग्रेस भी वही प्रॉमिस कर रही है। लेकिन अकालियों के बारे में है कि अकाली परवाह नहीं करते कि राज्य की आर्थिक नीति इकोनॉमी कहां जाएगी, वो अपने वादे को पूरा करेंगे। जैसे आपको याद है 97 में बादल साहब आए, पहला घोषणा किया कि सबको फ्री पावर फ्री वाटर मिलेगा, तो इस बार भी अकाली दल ने इस बात का तो सबसे ज्यादा नुकसान पीपीपी को होगा, क्योंकि वो कहते हैं कि हम प्रॉपरली मैनेज करेंगे स्टेट के रिसोर्स। पीपीपी को तो पीपीपी के बारे में ये सोच है कि मनप्रीत बादल चंगा बंदा है पर अभी उसका टाइम नहीं आया है। तो पहली बात ये, बहुतों से मैंने सुना, पहली बात ये देखिए कि कोई भी पार्टी बगैर ऑर्गेनाइजेशन के इलेक्शन नहीं जीत सकती। ये तमिलनाडु नहीं है, सॉरी ये आंध्र प्रदेश नहीं है कि जहां कोई ऑल्टरनेटिव नहीं था तो एनटी रामाराव आ गए, यहां पे ऑल्टरनेटिव लोगों के पास है। और दूसरी बात जो मनप्रीत जी ने भी कही कि कोई अपना वोट बर्बाद नहीं करना चाहता, तो मनप्रीत अगर सोचते हैं कि एक आदमी अपने पर्सनैलिटी के बल पर वो जीत जाएंगे, मनप्रीत को अभी अपनी लीडरशिप दिखानी होगी, उनको अपनी पार्टी बनानी पड़ेगी। सुखबीर बादल का जहां तक प्लस पॉइंट, दूसरा पॉइंट है, सुखबीर बादल इज अ गुड पॉलिटिशियन, ही इज एन ऑर्गेनाइजेशन मैन, उसकी ऑर्गेनाइजेशन। आशुतोष आप कॉन्ट्रेडिक्ट कर रहे हो, अगर उनको सुखबीर को लोगों ने एक्सेप्ट ही नहीं किया है, हाँ, तो उनकी ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटी का क्या फायदा? ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटी का फायदा इसलिए मिल रहा है उनको अभी इस बार क्योंकि बादल सीनियर साहब हैं और बादल सीनियर साहब ने कहा कि मैं मुख्यमंत्री बनना चाहता हूं। अगर बादल साहब नहीं रहते, अगर लोगों को तो पता ही है ना, पिछले 2 साल से जो डी फैक्टो चीफ मिनिस्टर सुखबीर बादल ही था। हाँ हाँ, लेकिन फिर भी यही तो मैं कहता हूं, ये तो चमत्कार है ना चुनाव का, कि लोगों का ये है कि प्रकाश सिंह बादल इज नोन एज अ रिकनसाइलर, मतलब उनकी एक इमेज है। मैं आपको बता रहा हूं ये चुनाव में उनकी बढ़त है अमरिंदर सिंह पे, कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री में उनकी बढ़त है। अब मैं आ रहा हूं कि उनकी नुकसान क्या क्या है, अकालियों को नुकसान कहां कहां होगा। एक धक्काशाही की बात हुई है, ये बात बिल्कुल है पंजाब में कि धक्काशाही की बात हुई। दूसरी बात यह हुई कि पुलिस का इंटरफेरेंस, जो पुलिस केसेस किए गए उसमें थोड़ी सच्चाई नजर आई। ये भी कहा गया कि पुलिस स्टेशन के में अकाली जो कार्यकर्ता है, नेता है उनका। लेकिन आपको क्या लगता है कि ये धक्काशाही और जो पुलिस की इंटरफेरेंस है, धक्काशाही एक्सेसेस हैं, ये लोग माफ कर देंगे? नहीं, बिल्कुल वो तो अब चुनाव में पता चलेगा। तीसरी बात मैं ये कहना चाह रहा हूं, मेरी बात आप पूरी होने दें। एक मैंने कहा कुनबा परस्ती, धक्काशाही और एक घरबंदी।
हरेक गांव को इन्होंने ये किया हुआ कि कांग्रेस विलेज है या अकाली विलेज है, ऐसा बहुत सर्वेक्षण पहले भी था ऐसी बात नहीं है। कांग्रेस जो विलेज है वहां पे डेवलपमेंट नहीं होगी, कहां पे ज्यादा तवज्जो दी जाएगी। लेकिन आशुतोष, जो आपका आर्ग्यूमेंट है वो बहुत डाइसी आर्ग्यूमेंट है, जिसमें आप एक बार तो कह रहे हैं कि वो बहुत ऑर्गेनाइजेशनली बहुत अच्छे आदमी है और दूसरी तरफ वो धड़ेबंदी कर रहे हैं। मतलब धड़ेबंदी नहीं, मैं धड़ेबंदी कर रहा हूँ गाँव में धड़ेबंदी। ऑर्गेनाइजेशन को कैसे समझा जाए, मतलब अगर वो धड़ेबंदी ही कर रहे हैं तो फिर ऑर्गेनाइजेशन धड़ेबंदी मैं गाँव में कर रहा हूँ कि गाँव जो है बटे हुए हैं, हर एक गांव को आइडेंटिफाई किया हुआ, ये कांग्रेस विलेज है, यरदाली विलेज है, तो गांव में भी फैमिली से बटे हुए हैं। तो बहुत बड़ा बटे, थोड़ा आगे बढ़ते हैं प्रोफेसर मंजीत। जे हंग असेंबली जो इशारा किया आँदी है तो तुहानू की लगता पीपीपी की लोड़ पई इधर जाने की, उधर जाने की, किधर जाऊगी? देखो मैं ये बड़ा कैटेगरी कर लिया कि पीपीपी के कोल जिहड़े आउणगे ना बंदे जित के, वह कोई 10 कहिंदा, कोई 8 कहिंदा, कोई 5 कहिंदा, मतलब पर वोटा कुछ परसेंटेज ले जाएंगे जिन्ने लोकां नालों मेरा भी आएंगे 2 तो 5 या 10 जिन्ने भी आएंगे वो केड़े पासे हो सकता उस सिचुएशन च नेचुरली किंग मेकर होंगे। नहीं वो कांग्रेस की तरफ जाएंगे, ये तो सवाल ही नहीं उठता। किंग मेकर होंगे और किस पासे जाएंगे, उन्हां दा ये कहना है कि जिहड़ा उन्हां दा लीडर है मनप्रीत बादल, वो तो कहिंदा भी उन्होंने फादर ने भी यही किया कि अकालिया वाले सवाल ही नहीं होता, सवाल ही नहीं उठता। हरियाणा वांगू HJC वाला हालत नहीं हो जाऊगा लगता, यह बड़ा वादे दिया कि मैनू यह लगता कि जेडे उन्होंने बंदे जित के आने हैं वो पार्टी के लॉयल नहीं है, पहले दो निकल गए थे पहले दो। एक मिनट आशुतोष, लेट मी कंप्लीट, डोंट इंटरफेयर। मैं ये कहना कि जेडे दो बंदे पहले जेडे आए थे दूसरिया पार्टियां चो इलेक्शन होने तो पहले निकल गए, इस तरीके ने जो हूँ भी जित के आने हैं वो किन्ने कमिटेड आ इन्ह की लीडरशिप नाल, किन्ने लोगों कमिटेड आ वो पता उदन लगना जिदन वो फिर खिद खरीदो फरोख्त होने। हमीर ये बारे तुम की कहना चाहना? मैं ये कहना चाहता अगला हाइपोथेटिकल सवाल है भी जे हंग आती है तो की है उसको इंडिपेंडेंट क्लीयर कट नॉर्मली जो हूं तक मनिया जाता 3-4 इंडिपेंडेंट आ रहे हैं, मतलब पीपी किन्ने ले जा रही है ये नहीं लोग अजे क्लीयर कह रहे हैं। इंडिपेंडेंट 3-4 जित के आ रहे हैं, उन्होंने च अकाली दल के भी ने, दो अकाली कैंडीडेट इंडिपेंडेंट बारे कहा जा रहा है कि वो आ रहे हैं जित के, और दो से 3 कांग्रेस के इंडिपेंडेंट कैंडीडेट्स की गल हो रही है कि वो जित के आ रहे हैं, और पीपी के बारे ये अजे क्लीयर नहीं है कि दो जित दी है 3 या 4, मतलब मैनू नहीं लगता। एक क्राइस जेड़ा मेरा सवाल हमीर ही लेवल ते गल हमीर सवाल है कि भी जे ओहो फैसला कुन हालत दे विच हुंदे ने कि उन्होंने फैसला करना है कि सरकार किदी बननी चाहिए, तो जे ओ फैसला कर दे ने क्लीयर कट मनप्रीत खुद कह चुके, मतलब एदू पहला भी कि अकाली दल नाल जाण दा सवाल ही नहीं है, और दूजा उन्होंने पहला एक स्टेटमेंट यह दी सी होर स्टैंड लै लिया कि जेकर साडे हाथ च ताकत रहिंदी है तां असीं गवर्नर कोल जावांगे कि फिर तो सरकार इलैक्शन हो जाए। पर हुण मनप्रीत दा अज बयान आया है जी, अज के बयान के मनप्रीत कहते हैं कि पार्टी नहीं पंजाब के इंटरस्ट च फैसला लिया जाएगा, यह मैसेज मैसेज क्लीयर है कि अकाली दल नहीं जाया जाएगा, जिहड़ी भी पार्टी साडे एजेंडे हूब हू एक्सैप्ट करूगी असीं उहदे नाल जावांगे। पर नाल जी ये जिहड़ा हुण अज का बयान है कि पार्टी तो पंजाब अगे रखा जाएगा, ये उहदे च भी अगली फरदर एक एडिशन है, पर जेड़ा मतलब जे पूरा एजेंडा नाम भी तो जेड़ा कंपैरेटिवली सानू बेटर लगता है सैकुलर फलाना जे वो बड़िया चीजा आ जाती है उस बाद आफ्टर रिजल्ट की गल है कि उस तो बाद जिथे तक उहदे कोल स्कोप मैनू लगता कि अकाली दल कोल जाण दा तो जेड़ा स्कोप है फिर उहदा जेड़ा अलग होना एक लीडर मर्ज होना वो करना जानदार शायद मतलब ही नहीं सुन। इसका जवाब तो साफ है, मैं दे सकता हूँ, इसका जवाब मैं डेफिनेटली दे सकता हूँ कि अगर अगर इनकी जरूरत पड़ेगी, वैसे तो मनप्रीत किसी को सपोर्ट नहीं करना चाहेंगे, लेकिन अगर जरूरत पड़ेगी तो मनप्रीत बिल्कुल ही कांग्रेस को सपोर्ट करेंगे, आउटसाइड सपोर्ट करेंगे, जिस तरह से यूपी में समाजवादी पार्टी जैसे कहा था अखिलेश ने कि लोहिया जी ने कहा था कि अब कांग्रेस कमजोर हो जाती है तो वो नेचुरल पार्टनर हो जाती है, वहां पे भी आप देखना अल्टीमेटली कांग्रेस को कांग्रेस सपोर्ट करेगी समाजवादी पार्टी को। जी मंजीत, BSP नुकसान तो जरूर करूगी और जो करूगी तो कांग्रेस का करूगी, तुम लगता BSP कोई सीटा भी आ सकती है? बहुत घट उम्मीद है कि एक या दो बहुत ही मुश्किल नो भी जे कि मतलब जिस तरह नवा शहर के किसी वेले कोई उम्मीद लाई जा रही थी एक अद्धी कोई होर फ्लावर वाली का बहुत घट चांस। मनजीत जी मैं गल पुछनी चाहना वो ये है कि भी जदों पिछलियां 2007 दीआं लोकसभा चोणां हुई